वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आप सभी लोग का एक बार फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो के माध्यम से बात करेंगे आई हुई एक ऑफिशियल नोटिस के बारे में जो कि 22/7/2019 को आई हुई है। तो आप लोग को बताना चाहूँगा अभी जो है एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट यानी कि कार्यपालक सहायक से रिलेटेड यहाँ पे एक आवश्यक जानकारी निकल के आई है। तो चलिए डायरेक्ट ऑफिशियल वेबसाइट में जाके आप लोग को पूरी जानकारी के साथ बताते हैं क्या है नोटिस, क्या है नोटिफिकेशन। अब दोस्तों आप लोग को बताना चाहूँगा जो नोटिस निकल के आ रही है हमारे बिहार के बक्सर जिला की ओर से आ रही है। तो आप लोग को बताना चाहूँगा आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे नोटिस जो इस जगह लेकर निकाला गया आप लोग का, जो कि आप लोग का ऑब्जेक्शन का आप लोग का जो यहाँ पे एप्लीकेशन का लिस्ट यहाँ पे दिया गया है। तो इस पीडीएफ को चलिए डाउनलोड करते हैं और आगे पूरी न्यूज़ आप लोग को बताते हैं। चलिए हमने जो नोटिस डाउनलोड कर लिया। अब आप लोग को सबसे पहले बताना चाहूँगा दिनांक 17/7/2019 को अपराह्न 3 बजे कार्यपालक सहायक के पैनल निर्माण हेतु ली गई लिखित परीक्षा के परीक्षाफल पर जो है प्राप्त आपत्ति आवेदनों का निष्पादन हेतु आयोजित की गई एक कार्रवाई। ठीक है, तो आप लोग का जो एक बैठक यहाँ पे बैठाई गई, जो लोग भी एग्जाम दिए थे उसके बाद दावापत्ति के उपरांत यहाँ पे एक बैठक बैठाई गई, जिसमें दोस्तों जो है निर्णय लिया गया कुछ इस प्रकार की अगर अभ्यर्थी द्वारा उत्तर पुस्तिका पर अपना हस्ताक्षर नहीं किया गया तो ऐसे मामले पर विचार नहीं करने का निर्णय लिया गया। तो दोस्तों जो आप लोग को एक उत्तर पुस्तिका दिया गया था उसमें अगर आप लोगों ने साइन नहीं किए तो उनको यहाँ पे जो है कोई उनके ऊपर कोई विचार नहीं किया जाएगा। ठीक है, और साथ ही साथ आप लोग को बता दूं कुछ ऐसे अभ्यर्थी है जिनके द्वारा जो सूची में नाम, पिता का नाम, जन्म तिथि, कोटि आदि सुधार हेतु आपत्ति दी गई है। चूँकि परीक्षाफल के संबंध में जो है आपत्ति की मांग की गई थी एवं उनके द्वारा जो है उसमें विभिन्न जो आप लोग को आपत्ति दी गई थी, इस आधार पर उनके आवेदनों को अस्वीकृत करने का निर्णय लिया गया है। तो यहाँ पे एक बैड न्यूज़ है। तो आप लोग को बता दूं उपयुक्त निर्णय के आलोक में सभी आपत्ति आवेदनों का जो है संबंधित उत्तर पुस्तिकाओं की पूर्ण जांच श्री अजय कुमार तिवारी और जो है श्री अभिषेक श्रीवास्तव एवं जो है इसी तरह जो यहाँ पे जो है सभी यहाँ पे सर जो है यहाँ पे जांच किए हैं। तो आप लोग को बता दूं बक्सर से जो है कराई गई एवं प्राप्त जांच प्रतिवेदन के आधार पर जो समिति के द्वारा निम्न जो है निर्णय लिया गया। ठीक है, तो कुछ इस प्रकार से जो है आवेदक का नाम, ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे आप लोग देखेंगे आवेदक का नाम और जो उनका पता, एप्लीकेशन आईडी नंबर और केंद्र आप लोग का परीक्षा का केंद्र, आपत्ति का जो विषय है और जो आपत्ति का निष्पादन। इस तरह दोस्तों आप लोग यहाँ पे सिंपली इस जगह आप लोग देखेंगे ये दो आप लोग का जो है मेन है। इसमें आप लोग देखेंगे जो आपत्ति का निष्पादन, इसमें जो सबसे पहले जो है शालिनी कुमारी, उनका क्या आपत्ति था, उत्तर पुस्तिका पर जो है भूलवश हस्ताक्षर छूट जाने के कारण अंक नहीं मिलने के संबंध में। तो दोस्तों आप लोग को बता दूं उनको जो है उनका सिंपली बताया गया है कि उत्तर पुस्तिका में जो भी लोग जो हस्ताक्षर नहीं किए हैं उनको यहाँ पे जो है अमान्य किया गया। ठीक है, इसी तरह आप लोग अपना अपना सभी का देख लेंगे। टोटल 145 स्टूडेंट का यहाँ पे लिस्ट जारी किया गया है, जिनके यहाँ पे दोस्तों जो है अंक बढ़ा के दिया गया, उनको अंक बढ़ाया दिया गया, जिनका अमान्य किया गया अमान्य किया गया, जिनका जो स्वीकार किया गया वो स्वीकार किया गया। ठीक है, इसी तरह आप लोग का पूरा नोटिस में आप लोग का इसमें जानकारी दी है। आप लोग इस नोटिस को डाउनलोड कर लीजिए और अपने इसे देख लीजिए। और लास्ट में आप लोग को बताना चाहूँगा जो कि पिछली वीडियो में हमने आप लोग को बताए थे कि आप लोग का टाइपिंग टेस्ट के बारे में, तो आप लोग को लास्ट पेज में लेके चलो। आप लोग को जैसा कि आप लोग देख पाएंगे यहाँ पे आप लोग को बताया गया है कि 28/7/2019 से 31/7/2019 तक आप लोग का जो है टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। MP हाई स्कूल बक्सर में ली जाएगी आप लोग का टाइपिंग टेस्ट की एग्ज़ाम। ठीक है, और जो है कंप्यूटर टंकन परीक्षा जो आप लोग का गठित सभी कोषांक में अपने कार्य दायित्व के आलोक में समय पर संपन्न किया जाएगा। और दोस्तों जो आप लोग को यहाँ पे बताया जा रहा है कि कंप्यूटर कोषांक द्वारा आवश्यक संख्या में आप लोग का कंप्यूटर सेट की व्यवस्था रहेगी एवं परीक्षा केंद्र पर जो है कंप्यूटर सेट की इंस्टॉल भी कराया जाएगा। और दोस्तों कंप्यूटर जो आप लोग का जो एग्ज़ाम लिया जाएगा को जो विभागीय सॉफ्टवेयर है NIC की उनके द्वारा जी दोस्तों यहाँ पे ये आप लोग का एग्जाम लिया जाएगा। इसी तरह दोस्तों यहाँ पे पूरी जानकारी दी गई है। आप लोग जो इंपॉर्टेंट यहाँ पे नोटिस देख लेंगे अच्छे से डाउनलोड करके, सभी जानकारी आप लोग यहाँ पे पूरी जानकारी मिल जाएगी। आप लोग को हर बार में यहाँ पे वीडियो बना के बता रहे हैं, तो आप लोग जरूर देख लीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही था, बहुत जल्द मिलेंगे और एक वीडियो में, तब तक के लिए बाय।